जी अस्सलाम वालेकुम। लो सर जी, मोतियों वाले कबूतर का शौक़ करें। माशाल्लाह से इतना का लाजवाब कबूतर है ना ये देखें जी, आँख का शौक़ करें आप। देखें जी आँख इसकी प्योर हालत में मोतियों वाला कबूतर है। मेरे भाई जिस भाई के पास जाएगा ना याद करेगा 60 एडन मादी है। ये आँख का शौक़ कर लें। आपको दुम दिखाएं इसकी कैसी बैलेंस में दुम है, ठीक है जी। और मेरे भाई इसका पर देखें आप, आउट क्लास इसका पल्ला है माशाल्लाह से। ये चेक करें पल्ला, पर देखें आप। और मेरे भाई जामनी पंजे हैं इसके, देखें जामनी पंजे। मैं मादी का भी शौक करवाता हूँ। लो प्यारे भाइयों, माशाल्लाह से 7 चौधरी वाली मादी। शौक करें जरा मादी का। चौधरी सखी वाली टैडी मादी है। मादी के पर देखे, तीनों पर एक जैसे, अच्छा पर है मेरे भाई। ये दुम है, ये पंजे। मादी भी छोड़ के दिखाता जी ब्रदर। ये शौक करें जरा आप। मोती वाला चूहा कबूतर है, 60 टैडन मादी है। ये मेरे भाई जोड़ा है। अभी बच्चे जिस घर से आए उसी घर से ये जोड़ा लिया है। आउट क्लास स्टैंडर्ड के पीस हैं अल्हम्दुलिल्लाह। याद करेंगे ऐसा जोड़ा। जिस भाई की समझ में आए मेरे साथ रब्ता करे। लोकेशन लाहौर शहर, कारगो, आल पाकिस्तान मेरे भाई हो जाएंगे।